So we are continuing with our unit 10. Okay, so we are starting, continuing with Unit 10. And today our topic will be related to health psychology. So we'll cover three topics within this. The healthy behaviors, healthy and unhealthy behaviors, chronic health, and psycho-immunology maybe. So we'll try to cover all the three topics. So let's start with it. Okay. So initially, what is health? So far, we have studied so much into this that we already know what is health. And according to WHO also, health includes every aspect of our well-being, like physical, mental, social well-being, right? So health is not just absence of illness. It is like having something which can help in achieving the balance of physical, mental, as well as social well-being. Okay, now when it comes to health psychology, so what happens? So we'll see ki hamari health pe kya kya psychological influences padte hain. We'll try to understand that, right? And jab hum us baat ko, us cheez ko achche se samjhenge, then we can deal with our health very well. Right, because most of the time it is our psychological issues which is impacting our health, jo hume pata bhi nahi hote hain. Even it is believed and it has been researched that ki hume agar physiological issues bhi ho rahe hain na, somehow that they are also connected with health. Matlab, they are also connected with our psychology. Whatever we are like thinking from here, jo bhi yahan stress aa raha hai, wo sara hamara physical ailments mein bhi manifest ho jata hai. Right. हमने ये चीज स्ट्रेस के वक्त भी पढ़ी थी. व्हेन वी डिस्कस स्ट्रेस एंड थ्योरीज ऑफ स्ट्रेस, तब भी हमने इसको डिटेल में समझने की कोशिश करी थी. सो इट इज ऑल ठीक है. प्लस जब आपको कोई बीमारी एक्चुअल में हो जाती है, उस वक्त भी देर आर लॉट ऑफ साइकोलॉजिकल फैक्टर्स विच आर रोल प्लेइंग, राइट? तो उन फैक्टर्स को समझना भी बहुत जरूरी होता है इन ऑर्डर टू डील और कोप विद दैट हेल्थ इशू. दैट इज वाई this field of applied psychology, that is health psychology, is important. So health psychologists follow this biopsychosocial model. Biopsychosocial, bio is for our body, psycho is for our mind, and social is for our relationship. Okay, so health psychology consider all the factors in order to determine our health. So health psychology, again, they focuses more on health promotion and maintenance. जैसे कि हमने बताया, सिर्फ डिजीज फ्री होना इज नॉट इम्पॉर्टेंट, है ना? कुछ लोगों को लगता है अरे हमें तो कोई बीमारी नहीं है, हम वी ऑल आर लाइक चिल, सब बढ़िया है, कोई दिक्कत ही नहीं है हमें तो हेल्थ में, क्योंकि कोई बीमारी नहीं है. बट वॉट अबाउट हेयर? वो जो पूरा दिन जो यहाँ पे चिक चिक चलती है, उसका क्या? राइट, दैट इज ऑल्सो अफेक्टिंग आर हेल्थ. ठीक है, सो इट इज नॉट ऑलवेज कि अगर हमें लग रहा है कि वी आर वेटिंग कि रिपोर्ट में कुछ आएगा तब जाके हमें कोई हेल्थ इशू होगा, या जब तक हमें लगता नहीं है कि फंक्शनली कुछ डिस्टर्ब हो रहा है लाइफ में, वी जस्ट गो ऑन विद आर अनहेल्दी पैटर्न. नो, आप अपनी एफिशिएंसी को बढ़ा भी तो सकते हो, आप अपने पोटेंशियल को रीच भी तो कर सकते हो. तो दैट इज वेयर कम्स हेल्थ प्रमोशन एंड टू हाउ टू मेंटेन दैट हेल्थ. ओके, सो health psychology studies the psychological aspects of prevention and treatment of illness, etiology yani ki causes and correlate of health illness and dysfunction. Kya cause ho sakte hain, kaise hum apne
कर सकते हैं, ट्रीटमेंट जो अगर कोई बीमारी है तो उससे कोप करने में मदद ले सकते हैं, एंड हेल्थ पॉलिसीज जो बनती हैं उसमें भी दे हेल्प एंड सपोर्ट, हेल्थ साइकोलॉजिस्ट उसमें भी मदद करते हैं कि एक्चुअली क्लाइंट की सबसे ज्यादा नीड क्या होगी, हेल्थ पॉलिसीज में भी क्या होना चाहिए, क्या रिकमेंडेशन जा सकते हैं, राइट? सो ओवरऑल इट इंक्लूड्स आर साइकोलॉजिकल एंड सोशल फैक्टर्स टू एनहेंस आर हेल्थ. नाउ दिस इज वॉट इज देयर इन योर सिलेबस कि हेल्थ रिलेटेड बिहेवियर्स कौन से होते हैं. तो उसमें दो चीजें आती हैं, आपके हेल्थ कॉम्प्रोमाइजिंग बिहेवियर जिसको हम रिस्की बिहेवियर बोलेंगे, यानी कि जो आपकी हेल्थ को नेगेटिवली इफेक्ट करते हैं. अनदर इज हेल्थ प्रमोटिंग बिहेवियर और अडेप्टिंग बिहेवियर जो आपकी हेल्थ को प्रमोट करेंगे, गुड हेल्थ को प्रमोट करेंगे, राइट? सो हेल्दी हैबिट की अगर हम बात करें इन जनरल, तो वो हमें बचपन से ही सिखा दी जाती है, राइट? कि हमें रोज सुबह उठ के वी हैव टू ब्रश आवर टीथ, हमें ब्रेकफास्ट खाना है, अच्छा खाना खाना है, राइट? दीज आर सच काइंड ऑफ हेल्दी हैबिट जो कि हम ऑटोनोमिकली विदाउट अवेयरनेस वी आर परफॉर्मिंग. कुछ चीजें हमारे अंदर बचपन से डाली गई है, कुछ रीएनफोर्स करके डाली गई है, पेरेंट्स ने डाली है, टीचर्स ने डाली है. सो दीज आर सर्टन गुड हेल्थ बिहेवियर जो ऑटोमेटिकली हमारे अंदर आई है. सो अगेन कमिंग टू हेल्थ प्रमोटिंग बिहेवियर्स, तो उसमें आई गेस आई हैव नथिंग न्यू टू टेल यू, यू ऑल नो, वी ऑल आर अवेयर वेदर वी फॉलो और नॉट कि हेल्थ प्रमोटिंग बिहेवियर में क्या हो सकता है. सो एनी वन कैन टेल मी आजकल हेल्थ प्रमोटिंग बिहेवियर में क्या एक्टिविटीज आ सकती है? आंचल आ रही थी. इसमें मैम हाँ प्रॉपर स्लीप आ सकती है, एक्सरसाइज, योगा, हेल्दी राइट, फूड, यस ये सब। बिल्कुल सही, राइट? सो वी ऑल आर अवेयर कि हेल्थ प्रमोटिंग बिहेवियर होता क्या है, ठीक है? तो एग्जाम में जब आपको बोलेंगे इसमें से हेल्थ प्रमोटिंग कौन सा है और हेल्थ रिस्की बिहेवियर कौन सा है, तो आप डिफरेंशिएट कर पाएंगे आई गेस, ठीक है? तो वी ऑल आर टोटली अवेयर ऑफ दिस. सो वही सारी चीजें हैं जैसे आपने बताया, एक बैलेंस डाइट होना चाहिए, रेगुलर एक्सरसाइज होना चाहिए, स्लीप होना चाहिए, एंड हम अपने सेफ्टी प्रिकॉशंस लेते रहे टाइम टू टाइम. सो दीज आर द थिंग्स, ठीक है? देर इज नो नीड टू गो इन टू डिटेल, वो कुछ नहीं पूछेंगे एग्जाम में कि क्या रिसर्च हुई है इसके बारे में. इट इज जस्ट फॉर योर अवेयरनेस कि ये हेल्थ प्रमोटिंग बिहेवियर है. स्लीप इज वन ऑफ द मेन हेल्थ प्रमोटिंग बिहेवियर जिससे हमारा फिजिकल हेल्थ, हमारा मेंटल हेल्थ, हमारा इमोशनल वेलबींग एंड इवन लॉन्गिविटी लाइफ जो है वो सब एनहेंस होता है, राइट? हमारा जब वी हैव अ गुड स्लीप तो हमें लगता है हमारा पूरा दिन हमारे कंट्रोल में है, राइट? वी हैव कंट्रोल इवन आर ऑन आर थिंकिंग, आर अवेयरनेस, आर मूड, सो एवरीथिंग इज सेटल्ड, राइट? सो दिस इज द चार्ट अबाउट द स्लीप रिक्वायरमेंट्स अकॉर्डिंग टू द एज. अ न्यूबॉर्न स्लीप्स अ लॉट, लाइक 14 to 17 आवर्स. देन लेटर ऑन जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है उसकी नींद कम होने लगती है, 12 to 15 आवर्स. टॉडलर्स 11 to 14 आवर्स. प्री स्कूलर्स 10 to 13 आवर्स, ठीक है? स्कूल एज चिल्ड्रेन, अब जब बच्चे 6 to 13 ईयर्स की एज में आते हैं तो दे स्लीप 9 to 11 आवर्स. टीनेजर्स 14 to 17 में उनकी नींद 8 to 10 आवर्स में शिफ्ट हो जाती है. देन वी ऑल आर एडल्ट्स एंड देन ग्रेजुअली वी ऑल शिफ्ट टू 7 to 8 or 9 आवर्स. सो अभी के टाइम पे एडल्ट्स एज एन एडल्ट कहा जाता है 6 to 8 आवर्स दे आर एनफ, मोर देन एनफ. मतलब 8 आवर्स तो मैक्सिमम लिमिट है, राइट? आज के टाइम में एडल्ट्स में भी 6 आवर्स आर एनफ ऐसा रहा जाता है, ठीक है? तो दैट इतना अमाउंट ऑफ स्लीप चाहिए होता है. व्हेन आई यूज टू प्रिपेयर फॉर माय एग्जाम्स ना, तो मैं कैलकुलेट करती थी मैं कितने बजे सो रही हूँ और कितने बजे उठ रही हूँ ताकि मेरी नींद पूरी हो जाए. तो वो 6 घंटे कम से कम पूरे हो रहे हैं कि नहीं, बिकॉज उससे कम में अभी नींद पूरी हो जाए या बॉडी एक्टिवेट हो जाए दैट इज नॉट पॉसिबल. हाँ, योगियों के लिए पॉसिबल होता है, उनके लिए 3 4 घंटे भी बहुत होते हैं, है ना? जो दे नो हाउ टू रेगुलेट देयर बॉडी, बट वी नीड एटलीस्ट 6 आवर्स ऑफ गुड स्लीप,
स्पेशली बिफोर योर एग्जाम, एग्जाम से पहले कभी मत जागा करो रात को बहुत लेट. सो दिस इज अबाउट स्लीप विच विल रिड्यूस स्ट्रेस. मैम मेरे से तो कभी जागा नहीं जाता रात को लेट, 11 बजे तक बस, बहुत ही अच्छी बात है, या दैट फिर 10। इज गुड एक्चुअली. सो ऑब्वियसली यू नो उससे स्ट्रेस भी नहीं होता है ज्यादा, आपकी बॉडी को रिपेयर होने का मौका मिलता है. एंड सबसे इम्पोर्टेंट बात जो हम हमेशा से पढ़ते आ रहे हैं साइकोलॉजी में, हमारी मेमोरी भी तो अच्छी होती है सोने से टाइम से, है ना. हमारी लर्निंग एनहेंस होगी, हमारा ब्रेन अच्छा काम करेगा बेसिकली. देन अनदर पॉइंट जो हमने डिस्कस किया था, हेल्दी डाइट. दिस वी ऑल नो, शायद बचपन से वो बैलेंस डाइट का एक चार्ट हम बचपन से पढ़ते आए हैं ईवीएस की किताब में, फर्स्ट सेकेंड क्लास से, राइट. तो वो हमेशा होता था एक बैलेंस डाइट जो हमें सिखाई जाती थी कि आपकी डाइट में सारे न्यूट्रिएंट्स होने चाहिए, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, विटामिन, सब बैलेंस होना चाहिए. एडिक्वेट अमाउंट ऑफ फ्रूट्स हम ले, ग्रीन वेजिटेबल्स ले, लीफी वेजिटेबल्स ले, राइट. सो दैट एक बैलेंस डाइट हमारे प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स कवर हो जाए उसके अंदर. वाटर इनटेक हमारा अच्छा रहना चाहिए. विटामिन लाइक देखो, विटामिन B12 जनरली, विटामिन B12 कम रहता है स्पेशली इन गर्ल्स, ठीक है. व्हेन एवर यू गेट योर सेल्फ चेक, कभी चेक कराते हो ना, विटामिन B12 का अलग से कराओ, क्योंकि नॉर्मल चेकअप में B12 नहीं होता है, आपको अलग से बोल के चार्ज दे के कराना पड़ता है, क्योंकि मैक्सिमम टाइम विटामिन B12 कम आता है, मैक्सिमम टाइम्स. मतलब मुझे लगता है मोर देन 80% पॉपुलेशन में विटामिन B12 इज वेरी लेस, ठीक है. सो दीज आर सर्टन थिंग्स यू नो, अगेन विटामिन, न्यूट्रिशन, योर कार्ब्स, योर प्रोटीन, ये सब बहुत बैलेंस्ड अमाउंट में चाहिए होता है हमारी बॉडी को, राइट. और अगर डाइट बैलेंस होता है तो बहुत सारी डिजीजेस ऑटोमेटिकली दे जस्ट वेव ऑफ, राइट. या फिर इफ समवन इज हैविंग सर्टन डिजीज, किसी को डायबिटीज है, किसी को थायराइड है, किसी को PCOD है, सबसे पहले आप डाइट इंप्रूव करके देखिए, आप बैलेंस डाइट पे शिफ्ट हुई है. एंड द मोमेंट यू विल शिफ्ट टू बैलेंस डाइट, आप एक महीना भी फॉलो कीजिए, डिजीज ऑटोमेटिकली आपके रिपोर्ट्स में फर्क दिखेगा ही दिखेगा, ठीक है. प्रॉब्लम यही है दैट वी डोंट फॉलो, वी टेंड डोंट टेंड टू फॉलो अ बैलेंस डाइट. थर्ड इज एक्सरसाइज. दिस अगेन वी ऑल नो, हमारी बॉडी की ऑप्टिमल वर्किंग के लिए एक्सरसाइज इज रिक्वायर्ड, सर्टेन काइंड ऑफ फिजिकल एक्टिविटीज रिक्वायर्ड, बिकॉज आज के टाइम में वी ऑल हैव मोस्ट ऑफ द टाइम सिटिंग एक्टिविटीज, है ना. जैसे हमें भी सिस्टम के सामने बैठना है, कुर्सी पे बैठ के काम करना है सारा दिन, तो फिजिकल एक्टिविटी बहुत कम हो जाती है. तो एनी फॉर्म ऑफ फिजिकल एक्टिविटी कहीं ना कहीं रिक्वायर्ड है बॉडी के लिए. आप देखो ना, कोई मशीन भी अगर हम यूज ना करें बहुत दिनों तक तो वो जाम होनी शुरू हो जाती है. सिमिलरली इज विद आर बॉडी, इफ वी आर नॉट यूटिलाइजिंग आर बॉडी वेल, ठीक है, किसी भी फॉर्म में इफ वी आर नॉट यूजिंग इट, वॉक नहीं कर रहे हैं, एक्सरसाइज नहीं कर रहे हैं, एनी फॉर्म ऑफ फिजिकल एक्टिविटी वी कैन डू टू कीप इट वर्किंग, तो वो अगर हम नहीं करते हैं तो बॉडी ब्लॉक होनी शुरू हो जाएगी लाइक एनी काइंड ऑफ मशीन. तो इट इज रिक्वायर्ड आपकी स्ट्रेंथ बिल्डिंग के लिए, आपकी वेट मैनेजमेंट के लिए, आपके बॉडी के जो मसल्स हैं वो अच्छे से काम करें, योर हार्ट शुड वर्क प्रॉपरली. तो ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट होती है. अनदर थिंग इज अबाउट एक्सरसाइज की जो बात रहती है, इट विल ऑल्सो हेल्प इन एनहेंसिंग योर मूड. अच्छा, एक अच्छा मूड एनहांस का काम करता है. व्हाई? बिकॉज एंडोर्फिन्स आर रिलीज, जब भी हम एक्सरसाइज करते हैं एंडोर्फिन्स आर रिलीज विच आर फील गुड हार्मोन, राइट. तो दे विल मेक अस फील गुड अबाउट इट व्हेन वी डू लाइक लॉट ऑफ एक्सरसाइज और एनी फिजिकल एक्टिविटी. सो दीज आर जस्ट डेली रिमाइंडर्स. वी कैन हैव सर्टन स्टेप्स, वॉक, गुड अमाउंट ऑफ स्लीप एटलीस्ट 8 आवर्स, वाटर, एडिक्वेट अमाउंट ऑफ वाटर, मेडिटेशन, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स, रेस्ट ब्रेक, 3 meals, 3 snacks, 2 hours without a phone, okay, digital detox, and any kind of physical activity. Okay, so these are just basic stuff. I guess we all are already aware of that. Now, what are health compromising behaviors? जिसमें हेल्थ कॉम्प्रोमाइज हो जाती है, हेल्थ रिस्की बिहेवियर्स हैं, यानी कि जहां पर हम एडिक्ट हो जाएंगे, हमारी हेल्थ को कोई फर्क ज्यादा इफेक्ट होगा, हम जंक फूड खा रहे हैं बहुत ज्यादा, एक्सरसाइज
के ऑपोजिट जो हो जाएंगे हेल्थ रिस्क की बिहेवियर्स में कन्वर्ट हो जाएगा, या फिर हम अल्कोहल ले रहे हैं एक्सेसिव, हम स्मोकिंग कर रहे हैं, राइट? एडोलेसेंस में बहुत ज्यादा होता है कि भाई वो पीयर प्रेशर में आके दे गो इनटू स्मोकिंग एंड दिस थिंग, राइट? सो वहां पे वल्नरेबिलिटी उनकी इनहेंस हो जाती है. पीयर कल्चर की बात आ गई, पीयर के प्रेशर में, और ये ग्रेजुअली उनके अंदर ये चेंजेस आते हैं. सब्सटेंस अब्यूज, अगेन वही अल्कोहल एंड अदर थिंग्स, ड्रग्स, एंड फिर इन चीजों की वजह से बाकी बीमारियां आने लगती हैं. ओबेसिटी है, स्मोकिंग है, अल्कोहलिज्म है. सो लाइक ओबेसिटी इज ऑल्सो वेरी कॉमन दीज डेज, और वो भी बच्चों में सबसे ज्यादा आपको दिखेगा ये, राइट? बिकॉज दे आर डिपेंडेंट ऑन द जंक फूड आउटसाइड प्लस नो एक्सरसाइज. They don't go out and play, right? So all these are health risky behaviors. So unhealthy eating habits, alcohol and drinking, smoking, risky sexual behaviors also. ठीक है? So without any proper education, even children get involved into such things. So that may also increase. जिसके बारे में awareness ही नहीं है, उनकी हेल्थ को वहां पे भी रिस्क हो सकता है. सो दीज आर सर्टेन फैक्टर्स रिलेटेड टू दिस. कॉग्निटिव फैक्टर्स, आपका डेमोग्राफिक, आपका सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस, नॉलेज अबाउट सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शंस, एक्सपेक्टेशंस, एटीट्यूड एंड वैल्यू टुवर्ड सेक्स. तो वी आर टॉकिंग इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ रिस्की सेक्सुअल बिहेवियर्स, क्या क्या फैक्टर्स इन्वॉल्व्ड है. बिल्ड सेल्फ एफिकेसी फॉर कंसिस्टेंट कॉन्डम यूज, बिहेवियरल कैपेबिलिटी, ठीक है? तो ये सब कॉग्निटिव फैक्टर्स इन्वॉल्व्ड है इसके अंदर. एनवायरमेंटल फैक्टर्स में मॉडलिंग देख देख के कर रहे हैं, मूवीज में देख देख के कर रहे हैं, राइट? सोशल सपोर्ट एंड एनकरेजमेंट, अगर फैमिली से कुछ सपोर्ट है, कोई एजुकेशन मिल रही है या स्कूल में एजुकेशन मिल रही है प्रॉपर. एक्सपोजर टू रिस्की सिचुएशन, तो इफ दे आर जस्ट डायरेक्टली एक्सपोज्ड, दूर रह रहे हैं फैमिली से एंड दे आर समवेयर एक्सपोज टू सच रिस्की सिचुएशन, पीयर इन्फ्लुएंस हो सकता है, कॉन्ट्रासेप्टिव के बारे में एक्सेसिबिलिटी ना हो, एंड दे आर ऑल्सो गेटिंग सम काइंड ऑफ रीइन्फोर्समेंट टू गेट एंगेज इन सर्टन बिहेवियर. एंड एट द एंड बिहेवियर लेवल पे यूज ऑफ कॉन्ट्रासेप्टिव्स, नंबर ऑफ सेक्सुअल पार्टनर्स एंड अदर रिस्की सेक्सुअल बिहेवियर्स. सो ऑल दीज फैक्टर्स आर इन्वॉल्व्ड है. नाउ फैक्टर्स अफेक्टिंग हेल्थ रिलेटेड बिहेवियर, अगेन द डेमोग्राफिक फैक्टर. डेमोग्राफिक यू नो, राइट? कौन से सोशो इकोनॉमिक स्टेटस को हम बिलोंग कर रहे हैं, फैमिली सिस्टम कैसा है, जॉइंट फैमिली है, न्यूक्लियर है, पेरेंट्स क्या क्या काम करते हैं, किस कल्चर को हम बिलोंग करते हैं, ये सब फैक्टर्स हैं जो हमारे हेल्थ रिलेटेड बिहेवियर को इफेक्ट करते हैं, राइट? फॉर एग्जाम्पल, हम इवन आर ईटिंग पैटर्न, ठीक है, हम क्या खा रहे हैं, कितना खा रहे हैं, कैसे खा रहे हैं, वो सारी चीजें भी डिपेंड करती हैं. एज हमारा क्या है, वैल्यूज अफेक्ट द प्रैक्टिस ऑफ हेल्दी हैबिट. अगेन, क्या वैल्यूज हमारे पास हैं, हमारे कल्चर से हमारे अंदर क्या वैल्यूज आई हैं, बचपन से क्या ईटिंग हैबिट्स हमारे अंदर डाली गई हैं, वो सब मैटर करता है. पर्सनल कंट्रोल, हम कितना इम्पल्सिव ईटिंग करते हैं, या अपने ईटिंग नहीं करते हैं तो जैसे स्मोकिंग है, अल्कोहल है, वो सब भी इम्पल्सिविटी का ही नेचर है या एडिक्शन का नेचर है. तो क्या डू वी हैव कंट्रोल अवर ओन बिहेवियर टूवर्ड्स अवर ओन, नहीं, वी आर इम्पल्सिव इन नेचर, we just get driven by it. Okay, there is also one scale called health locus of control scale, which actually measures the degree to which people perceive their health to be under personal control. So, matlab ye ek scale bhi exist karta hai jisse ye pata chalta hai ki kitni logo ki health unki apne personal control mein hai aur kitno ki nahi. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल स्टेटमेंट एक देख लेते हैं. इफ आई गेट सिक, इट इज माई ओन बिहेवियर दैट डिटरमाइन हाउ सून आई गेट वेल अगेन. तो अगर हम बीमार होते हैं तो हमारा ही बिहेवियर डिटरमाइन करेगा कि हम जल्दी ठीक हो रहे हैं कि नहीं. ठीक है, तो इसका एक 6-point रेटिंग स्केल उन्होंने बनाया है कि ऐसा होता है कि नहीं होता है. सोशल इन्फ्लुएंस, अगेन हमारी फैमिली फ्रेंड्स का हमारे ऊपर बहुत इन्फ्लुएंस पड़ता है. ठीक है, फ्रेंड्स जा रहे हैं बाहर आउटिंग के लिए एंड दे विल हैव जंक आउटसाइड, आपका
मन है नहीं है फिर भी आप चले जाओगे, यू कंपनी दे, तो वो इफेक्ट पड़ता है। फैमिली क्या खा रही है, क्या आपके खाने पे क्या रिएक्ट कर रही है, तो इट ऑल डिपेंड्स अगेन। ठीक है, अगर फैमिली में ही नॉर्मल है टू हैव एल्कोहल एवरी टाइम, तो वो आपके लिए भी नॉर्मल बात हो जाएगी। अगेन पर्सनल गोल्स एंड वैल्यूज, आपके पर्सनल फिटनेस या पर्सनल हेल्थ गोल्स क्या है लाइफ में। ठीक है, अगर हेल्थ आपकी गोल लिस्ट में है ही नहीं तो भूल ही जाओ, हो ही नहीं सकता। बट इफ इट इज देयर, तो व्हाट एफर्ट्स यू आर टेकिंग टूवर्ड्स इट, राइट? सो दीज आर अगेन सर्टेन फैक्टर्स रिलेटेड टू हेल्थ कॉम्प्रोमाइजिंग बिहेवियर्स। तो क्या क्या हुआ यहाँ पे, अगेन पर्सनल फैक्टर्स हैं हेल्थ कॉम्प्रोमाइजिंग बिहेवियर में, आपका खुद का कंसर्न अपनी हेल्थ को लेके, आपकी खुद की वेलबींग, ठीक है, आपकी फैमिली का रोल इसके अंदर। बिहेवियरल फैक्टर्स हैं, आप क्या करते हो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज में, रोल प्ले बिहेव करते हो, मतलब बिहेवियर वाइज डू यू एक्सरसाइज, व्हाट डू यू ईट एंड एवरीथिंग। एंड सोशो इन्वायरमेंटल फैक्टर्स, आपके इन्वायरमेंट का रोल, आपकी फैमिली का स्ट्रक्चर है, ठीक है, आपके स्कूल का इन्वायरमेंट कैसा है, आपका पीयर ग्रुप कैसा है, ऑल दैट आर एसोसिएटेड। ठीक है, या फिर इवन द सेक्सुअल अब्यूज अगर कुछ है या नहीं है, वो सब हेल्थ रिस्की बिहेवियर में काउंट होता है, राइट? पर्सनल लेवल पे, अगेन पर्सनल फैक्टर्स पे आपका इमोशनल वेलबींग, आपका सेल्फ एस्टीम क्या है, आपका सेल्फ एफिकेसी भी यहाँ पे आ सकता है, और रिस्क टेकिंग आपकी टेंडेंसी है नहीं है, राइट? एंड बिहेवियर फ्रंट पे यू ऑलरेडी नो। परसीव्ड सिम्टम्स, एट टाइम्स हमें पता ही नहीं चलता है कि हमारे साथ कोई इशू है, कोई प्रॉब्लम भी है। एंड एक्सेस टू हेल्थ केयर डिलीवरी सिस्टम, तो हमारे पास कितना एक्सेस है, इफ यू वांट टू बी लाइक गेट चेक्ड आवर सेल्फ, तो हमारे पास वो रिसोर्सेज कितने अवेलेबल है। एंड फाइनली नॉलेज एंड इंटेलिजेंस, दैट इज आर कॉग्निटिव फैक्टर्स जो हमें हेल्प करेंगे कि हम हेल्थ रिलेटेड बिहेवियर्स को फॉलो करें। दिस इज अनदर चार्ट, डिक्रीज यूथ इन्वॉल्वमेंट इन हेल्थ कॉम्प्रोमाइजिंग बिहेवियर। तो यूथ को हम कैसे रोक सकते हैं कि वो हेल्थ कॉम्प्रोमाइजिंग बिहेवियर में एंगेज ना हो? सो बाय इम्प्लीमेंटेशन ऑफ सर्टेन स्कूल पॉलिसीज एंड टीचिंग स्ट्रेटजीज, जो कि उनके अंदर पॉजिटिव सेल्फ एस्टीम और इमोशनल वेलबींग इनकलकेट करें। सोशल एंड साइकोलॉजिकल सर्विसेज विद इन स्कूल बेस्ड क्लिनिक्स एंड द कम्युनिटी, तो स्कूल के अंदर भी ऐसे प्रोग्राम वर्कशॉप ऑर्गेनाइज किए जा सकते हैं जहाँ पे बच्चे हेल्थ से रिलेटेड चीजों के बारे में अवेयर हों, पार्टिसिपेट करें। अफोर्डेबल एंड एक्सेसिबल अपॉर्चुनिटीज इन स्कूल, आपने देखा है स्कूल में डांसिंग है, स्पोर्ट्स है, इवन हेल्थ फैसिलिटीज होती हैं, तो वो बच्चों को कितना अच्छे से एक्सेसिबल है, मिल रही है नहीं मिल रही है। आउटरीच टू फैमिलीज, तो सर्विसेज फॉर डिस्कनेक्टेड फैमिलीज, अगर यूथ के पास उनकी फैमिली डिस्कनेक्टेड है तो कोशिश की जाती है वो कनेक्ट हो पाए, उनको पेरेंट्स को स्कूल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व किया जाए, बिकॉज पेरेंट्स शुड बी ऑल्सो बी अवेयर। आपने शायद देखा हो या सुना हो, बच्चों का ना आजकल स्कूल डेज में फिक्स्ड होता है स्कूल की तरफ से, कि कोई एक दिन फिक्स कर देंगे कि उस दिन बच्चों के लंच में सिर्फ मतलब फ्रूट्स होने ही होने चाहिए, मतलब ये स्कूल आजकल फॉलो करते हैं। तो देयर इज अ डे कि अच्छा फ्राइडे है तो आज सब बच्चों के लंच में फ्रूट्स होने ही होने चाहिए, अगर वो फ्रूट्स नहीं लेके आएंगे तो उनके पेरेंट्स को पनिशमेंट मिलेगी, पेरेंट्स को डांट पड़ेगी। तो इवन पेरेंट्स आर अवेयर नहीं, कल तो फ्रूट डे है, बच्चों का फ्रूट्स ही भेज रहे हैं, राइट? तो ये चीजें क्या है, ये हेल्थ प्रमोट करने के लिए डाली गई है स्कूल के अंदर भी। प्रमोशन ऑफ अ पॉजिटिव स्कूल एनवायरमेंट फॉर ऑल स्टूडेंट्स एंड हेल्थ एजुकेशन प्रोग्राम्स अगेन, ताकि वो बच्चे हेल्दी लाइफस्टाइल फॉलो कर सके, राइट? एंड नाउ व्हाट आर द बैरियर्स टू मॉडिफाई पुअर हेल्थ बिहेवियर? क्यों पुअर हेल्थ बिहेवियर को हम जल्दी से मॉडिफाई नहीं कर पाते हैं? प्रॉब्लम कहाँ आती है? एक आता है इमोशनल फैक्टर्स, ठीक है, बिकॉज वी आर इन ऑटोनॉमिक स्टेट, हमें कब क्या खाना है, हमें स्ट्रेस होता है तो हम कुछ खाने लगते हैं, राइट? कुछ भी खाने लगते हैं, या फिर हमें पता होता है दैट फूड इज नॉट गुड, लेकिन फिर भी वी आर जस्ट हैविंग दैट क्रेविंग और इम्पल्सिविटी, तो वी हैव वी वॉन्ट टू हैव दैट। तो वो जो हमारा इमोशनल इम्पल्सिविटी है ना, वो कंट्रोल में नहीं रहता है। अगेन हमने हेडोनिक पढ़ा था कल, याद है? तो जब हम हेडोनिक मोड में शिफ्ट हो जाते हैं, हमें सिर्फ प्लेजर चाहिए प्रेजेंटली, और हम
ठीक है, प्रेजेंट प्लेजर पे फोकस करना है, पेन अवॉइड करना है. तो सिर्फ टेस्ट पे फोकस करना है, वो कितना भी अनहेल्दी अवॉइड करना है. दैट इज हम वी आर ड्रिवन बाय आर इमोशनल फैक्टर्स, इंस्टेबिलिटी ऑफ हेल्दी बिहेवियर. सो हेल्दी बिहेवियर अच्छा एक दिन फॉलो करेंगे, उसके बाद वी डोंट फॉलो इट, वी फाइंड इट सो डिफिकल्ट टू फॉलो अ हेल्दी रूटीन, राइट? हाउ कैन वी चेंज आर पुअर हेल्थ हैबिट्स? बाय फर्स्टली एटीट्यूड चेंज. सबसे पहले हमें एटीट्यूड ये बनाना पड़ेगा दैट येस वी कैन डू इट, पहली चीज. बिकॉज जब भी किसी को हेल्दी बिहेवियर की बात करते हो या हेल्दी हैबिट फॉलो करने की बात करते हो, पता सबको सब कुछ है, बट द वेरी फर्स्ट थिंग इज नहीं, हमसे नहीं हो पाएगा, टाइम ही नहीं है हमारे पास. उनको हेल्थ फॉलो करने के लिए भी अलग से टाइम निकालना पड़ेगा, राइट? तो टाइम ही नहीं है, सिर्फ अपना अगर राइट ईटिंग करना है उसके लिए भी टाइम नहीं है. We often get such responses, ठीक है? खुद इनफैक्ट खुद भी मुझे लगता है शायद कभी मैंने ये रीजन दिया होगा कि टाइम नहीं है हेल्दी हैबिट फॉलो करने के लिए या हेल्दी ईटिंग फॉलो करने के लिए एक्स्ट्रा टाइम निकालना पड़ता है, राइट? सो अगेन एटीट्यूड, दिस इज ऑल अबाउट योर एटीट्यूड. तो पहला चीज है एटीट्यूड में शिफ्ट लाना पड़ेगा, ओके? सो उसके लिए वी शुड बी एजुकेटेड एनफ, हमें पता होना चाहिए हेल्थ से रिलेटेड सारी बातों के बारे में, क्या चीजें अच्छी हैं. लाइक जो लोग कहते हैं कि स्मोकिंग हमसे तो नहीं छूटेगी, या फिर कुछ लोग कहते हैं अरे स्मोकिंग का हेल्थ से कोई कनेक्शन ही नहीं है, राइट? तो अगेन पहले राइट काइंड ऑफ एजुकेशन इज इम्पॉर्टेंट, देन वी कैन लाइक ब्रिंग दैट चेंज इन आर सेल्फ, ओके? सो दैट वी कैन अप्लाई इट इन आर बिहेवियर. देन कॉग्निटिव बिहेवियरल अप्रोचेस कैन बी यूज. अगेन पहले कॉग्निशन के लेवल पे हम उस चीज को एक्सेप्ट करें, समझें, उसके बाद हम धीरे धीरे बिहेवियर अप्लाई करने की कोशिश करें, एंड वी इवन इवैल्यूएट आवर प्रोग्रेस, हम कितना कर पा रहे हैं या उसे क्या बेटरमेंट हो रहा है. प्रॉब्लम यही आती है कभी हम ऐसा डिसीजन ले भी लेते हैं, चलो एटीट्यूड में शिफ्ट किया, डिसीजन ले लिया, फिर हम उसको कंटिन्यू नहीं कर पाते हैं, मेंटेन नहीं कर पा रहे, राइट? या फिर अगर हमसे बोला जाए यू हैव टू फॉलो 20 दिन के लिए, हफ्ते भर के लिए फॉलो करना है, हम 2 दिन फॉलो करके तीसरे दिन उसको छोड़ देते हैं, राइट? सो दिस इज द थिंग. सो बट विद द हेल्प ऑफ सीबीटी ऑल्सो वी कैन गो विद दिस, जहां पे हम अपने थॉट्स में चेंज लाएंगे, थॉट्स के साथ साथ अपनी फीलिंग्स में चेंज लाएंगे, एंड देन इट मे ब्रिंग सर्टेन चेंज इन आर बिहेवियर, राइट? जैसे आपने डिसाइड किया मुझे कल से सुबह मॉर्निंग वॉक पे जाना है, एंड फाइनली आपने बहुत रीडिंग वीडिंग करी है, कितनी वॉक होनी चाहिए, क्या होना चाहिए, कैसा होना चाहिए, यहाँ से प्रिपेयर किया, आप गए वॉक पे, नाउ यू फील इमोशनली गुड ऑल्सो. आप जब वॉक पे गए तो आपने कुछ चेंजेस अपने अंदर फील किए कि आपको कैसा महसूस हो रहा है. मे बी दैट एक्ट एज अ रीइन्फोर्समेंट फॉर यू कि ये इतना बुरा भी नहीं था. उठते वक्त आपको बहुत परेशानी हुई, अरे यार कैसे जाऊं, लेकिन एक बार सपोज आप चले गए, बट वो आपको इतना अच्छा लगा, रिफ्रेशिंग लगा, कि यू फेल्ट लाइक नहीं यार मेरे को आना चाहिए. नेक्स्ट डे आपने फिर ट्राई किया, अब वो बिहेवियर में आया आपके, फिर आपको नेक्स्ट डे फिर अच्छा लगा. तो तीसरे चौथे दिन जब यू विल गेट रीइन्फोर्स टू कंटिन्यू दैट थिंग, और जब आप वो कंटिन्यू करोगे अपने ही थॉट और इमोशन से, आप रीइन्फोर्स कर रहे हो अपने बिहेवियर को, वो कंटिन्यू करते करते देर विल बी अ टाइम जब आप एक्चुअली खुशी खुशी सुबह उठ के जाओगे काम उस पे वॉक के लिए, राइट? वो ऑटोमेटिकली आपको अंदर से यू विल गेट चैनलाइज फॉर दैट थिंग. ओके, सो आई गेस वी हैव कवर्ड इसमें सीबीटी. डिस्क्रिमिनेटिव स्टिमुलाई इज नथिंग यहाँ पे, इट इज जस्ट अबाउट कि आपको गुड फूड फॉर यू, यू जस्ट डिसाइड ना, आपके पास 2 ऑप्शन है, एंड देन यू जस्ट डिसाइड कि विच वन यू हैज टू फॉलो, ठीक है? आपको खाना खाना है या टीवी देखना है, या दोनों ही साथ में करने हैं, तो यू हैव टू टेक द डिसीजन, राइट डिसीजन एट द राइट टाइम. तो वहां से सेल्फ कंट्रोल हमारे अंदर आता है, ओके? कॉग्निटिव रिस्ट्रक्चरिंग अगेन हमारे बिहेवियर को चेंज करने में हमारी मदद करता है. सेल्फ रीइन्फोर्समेंट अगेन मैंने बताया, जब भी हम ऐसा कोई बिहेवियर करते हैं तो ऑटोमेटिकली देयर इज सम काइंड ऑफ सेल्फ रीइन्फोर्समेंट, या तो हम उसको खुद डालते हैं अपने अंदर या ऑटोमेटिकली वो हमारे अंदर आने लगता है, राइट? सेल्फ पनिशमेंट ऑल्सो, ये होता भी है. हमें पता है हमने आज कुछ रूटीन फॉलो नहीं किया है, कुछ हेल्दी फॉलो नहीं किया है, या बाहर खाया है, तो जब हम बाहर खा लेते हैं कई दिनों तक, तो फिर हम कहेंगे नहीं हमें बाहर का खाना ही नहीं है, हमें सिर्फ घर का खाना है, राइट?
तो वी टेंड्स टू पनिश आवर सेल्फ ऑल्सो कि नहीं बिल्कुल नहीं बाहर का ऐसा. एंड देन कंटिजेंसी कंट्रास्टिंग, दिस ऑल्सो हेल्प दैट टाइम्स. इसमें क्या होता है कि अगेन जैसे आप थेरेपिस्ट के साथ डील कर रहे हो, थेरेपिस्ट आपको बताएगा कि अच्छा आप ये चीज फॉलो करो और आपको ये आउटपुट मिलेगा इसका, मतलब सम काइंड ऑफ रीएनफोर्समेंट यू कैन से यहाँ पे कि द थेरेपिस्ट विल से कि अच्छा आप ये गोल अचीव करो एंड यू विल गेट दिस काइंड ऑफ रीएनफोर्समेंट इन द स्टार्टिंग. तो दैट मे हेल्प द पर्सन टू गो इन टू दैट काइंड ऑफ थिंग. एंड अगेन उनको बिहेवियर असाइनमेंट दिए जा सकते हैं, उनको गोल अलॉट, छोटे छोटे गोल्स बना दो दैट फॉलो वन थिंग एट अ डे, रेदर देन सारा हेल्दी रूटीन एक दिन में बता दो. वो फॉलो नहीं होगा क्योंकि वो बिहेवियर में नहीं है. इट्स बेटर इफ यू वॉन्ट टू ब्रिंग अ चेंज, गो स्टेप बाय स्टेप. किसी एक चीज को उठाओ, किसी एक हैबिट को उठाओ, उसको ले आओ, जब वो हैबिट में आ जाए तब दूसरी हैबिट पे शिफ्ट हो. तो इट्स अ प्रोसेस, जल्दी नहीं होता है, इट टेक्स टाइम. ठीक है, ये एक ओबीस क्लाइंट का एग्जाम्पल है. तो वहां पर उनको पहले एडुकेट कराया गया, ओबीसिटी पे आर्टिकल्स पढ़ाए गए हैं, एंड देन उनको बिहेवियर में कुछ कुछ चेंजेस लाने को बताया गया. मोटिवेशनल इंटरव्यूइंग, इसमें क्या हो रहा है, व्हाट आर दे फॉलोइंग, रजिस्ट टेलिंग देम व्हाट टू डू. हमें बताना नहीं है किसी को कि क्या करना है क्या नहीं करना है, डायरेक्टली नहीं बोलना है ये करना है, डूज और डोंट्स नहीं लगाने हैं डायरेक्टली. ठीक है, अंडरस्टैंड देयर मोटिवेशन. क्लाइंट को समझना है कि उसके रियल मोटिवेशंस क्या है, वो क्या बिहेवियर करता है, कब करता है, क्यों करता है, ट्रिगर पॉइंट्स क्या है. उनको ध्यान से सुनना है विद फुल एम्पथी कि क्या इश्यूज हैं जहां पे वो स्ट्रक हो रहे हैं. एंड देन वी हैव टू एम्पावर देम टू सेट एंड अचीव द गोल्स. उसके बाद उनको ही एनकरेज करना है, उनको ही एम्पावर करना है कि छोटे छोटे गोल्स हैं, आप इसको कैसे अचीव कर सकते हैं. तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, रेदर देन सेइंग कि डू दिस एंड डोंट डू दैट, ये खाना है या ये नहीं खाना है, इट्स बेटर आप जाके बता दो इसको खाने के क्या फायदे हैं, इसको खाने के क्या नुकसान है. ऑटोमेटिकली बिहेवियर में चेंज आ सकता है. ठीक है, इट इज ऑल अबाउट दैट. सोशल स्किल ट्रेनिंग, एसर्टिव ट्रेनिंग, दीज आर फॉर ऑल फॉर हेल्दी हैबिट्स बिल्डिंग के लिए. एंड रिलैक्सेशन ट्रेनिंग, ये भी हम इनकलकेट कर सकते हैं, हाउ टू स्टे रिलैक्स एंड काम, अगेन पार्ट ऑफ हेल्दी बिहेवियर विद सम योग और प्राणायाम. सोशल इंजीनियरिंग, तो अगेन इट इज अबाउट जहां पर अगेन हमें क्या करना है, हेल्दी बिहेवियर को इनकलकेट करना है, और वहां पर सोसाइटी का रोल भी आ जाता है हेल्दी बिहेवियर में. तो सोसाइटी लेवल पे क्या हमें कॉन्ट्रीब्यूट हेल्प की जा रही है टू इनकलकेट इनकलकेट अ हेल्दी बिहेवियर. तो फॉर एग्जाम्पल आपने देखा है हेल्थ से रिलेटेड बहुत बड़ी बड़ी कभी कभी एडवर्टाइजमेंट्स आती हैं, विच हेल्प अस एंड सपोर्ट अस. पोलियो का इतना एड आया था, राइट? तो एवरीवन वाज अवेयर ग्रेजुअली कि पोलियो का ड्रॉप लेना है, मेडिसिन लेना है, सब बच्चों को पता था कि उसको बहुत ज्यादा एडवर्टाइज किया गया सो दैट पोलियो का बीमारी एक्चुअली कंट्री से खत्म हो जाए. बहुत मतलब बहुत बुरा लगता है देख के आज भी कभी, जब पता चलता है कि अच्छा इस इंसान को, इस बच्चे को पोलियो हो चुका है, राइट? अभी बहुत रेयर हो गया है ऐसा मिलना, बट पहले के टाइम पे वो चीज ज्यादा होती थी. बट वो फिर मेडिकेशन की वजह से, ये जो हमारे गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया, ठीक है, दैट इज, इसी को हम बोल रहे हैं सोशल इंजीनियरिंग सोल्यूशन. तो उससे बिहेवियर में मॉडिफिकेशन आया, सबने पोलियो का वैक्सीन लिया, मेडिसिन लिया, और अभी वो इतना देखा नहीं जाता है, राइट? सो इट इज ऑल, दिस इज द पोलियो कैंपेन जो हेल्थ रिलेटेड बिहेवियर को प्रमोट करने के लिए था, अगेन इंडिया को पोलियो फ्री बनाने के लिए था, जो कि हुआ भी एक्चुअली. ठीक है, सो दिस वाज इट. पोलियो वाला ये पूरा है, ये आपका हेल्थ से रिलेटेड था टॉपिक. विल डू वन मोर टॉपिक टुडे, अगेन रिलेटेड टू योर हेल्थ ओनली.
ओके, स्क्रीन विजिबल है ना? यस ओके, सो द नेक्स्ट टॉपिक हियर इज लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स. ठीक है, सो अगेन क्रोनिक हेल्थ एंड लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स, सो दिस इज योर टॉपिक. सो लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स अगेन, एज द नेम सजेस्ट, हमारी लाइफस्टाइल की वजह से जो डिसऑर्डर्स हमारे अंदर जनरली होते हैं. ओके, इट इज ऑल अबाउट दैट. तो अगेन यू नो हमारे प्रेजेंट लाइफस्टाइल कैसा है. जैसे अभी बात करिए, इट इज मोस्ट ऑफ द टाइम वी हैव सिटिंग जॉब्स, लेस फिजिकल एक्टिविटी टू डू, एंड फूड हैबिट्स बहुत चेंज हो गई हैं हमारी. उसकी वजह से वी हैव लॉट ऑफ इश्यूज. ओबेसिटी होता है, डायबिटीज होता है, हाइपरटेंशन होता है, वी हैव हाई कोलेस्ट्रॉल एंड अदर थिंग्स. ठीक है, सो स्पेशली द सिटी लाइफ. हो सकता है गांव में आज भी बहुत अच्छा हेल्दी पैटर्न है ईटिंग का, वो फिजिकल एक्टिविटी भी बहुत करते हैं, लेकिन शहरों में क्या होता है, शहरों में इट इज मोर ऑफ यू नो लेस वर्कआउट, या फिर वर्कआउट ठीक है, वो जिम में जाके अलग से दे हैव टू मेंटेन देयर हेल्थ. सर्टेन पीपल डू मेंटेन देयर हेल्थ, लेकिन जो करेक्ट वे, जो हेल्दी पैटर्न है या जो हेल्दी ईटिंग है, इट इज फार फेच दीज डेज. सो दिस यू ऑल नो. तो अगेन बैड लाइफस्टाइल में क्या आ जाएगा, आपके बैड डाइट ऑप्शंस, लैक ऑफ एडिक्वेट एक्सरसाइज, पुअर पॉस्चर्स, स्ट्रेस, स्मोकिंग टोबैको और एल्कोहल, लैक ऑफ एडिक्वेट स्लीप. तो दीज आर द थिंग्स विच कैन एक्चुअली बी डिजास्ट्रस फॉर अस. सो व्हाट आर द साइको सोशल फैक्टर्स कॉन्ट्रीब्यूटिंग टू एनी काइंड ऑफ लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर? तो साइको सोशल फैक्टर्स जो हमारी लाइफ स्टाइल को खराब कर रहे हैं, जो हमारे लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स जो अभी हमने देख रहे हैं कि ओबेसिटी हो जाता है या कुछ, इसको कौन सपोर्ट करता है? नंबर वन, स्ट्रेस. बहुत सारी रिसर्चेस भी ऐसी पाई गई हैं कि जैसे आप देखो, डायबिटीज को स्ट्रेस के साथ बहुत रिलेट करके देखा गया है, हाइपरटेंशन, ब्लड प्रेशर, हार्ट डिजीजेस, दे ऑल आर रिलेटेड टू स्ट्रेस. ठीक है, तो ये लाइफस्टाइल डिसऑर्डर स्ट्रेस की वजह से बहुत ज्यादा होते हैं. देन लो सोशो इकोनॉमिक स्टेटस, जहाँ पे लो सोशल बैकग्राउंड है वहां पे प्रॉब्लम ज्यादा है, क्योंकि ऑटोमेटिकली स्ट्रेस ज्यादा हो जाता है चीजों को लेके, बिकॉज दे आर इन हरी की ठीक है, वी हैव टू अर्न मोर. स्ट्रेस ज्यादा है, रिसोर्सेस कम है, एक्सेसिबिलिटी कम हो जाती है, नॉलेज कम हो जाती है, तो वहां पे भी पैटर्न चेंज होने के चांसेस हैं. देन फैमिली एनवायरनमेंट कैसा है? ठीक है, फैमिली एनवायरनमेंट, पेरेंट्स क्या हैं, क्या वैल्यूज एडिशन है, क्या कल्चर फॉलो हो रहा है फैमिली के अंदर, क्या ईटिंग हैबिट्स हैं फैमिली की, क्या कुछ घरों में पैटर्न है दैट दे ईट डिनर एट नाइट एट 10 और 11. पीपल डू हैव पैटर्न एंड दे हैव नो कंट्रोल ओवर इट, राइट? उनके लिए वो नॉर्मल है, बिकॉज वो अपना काम करके शायद लेट आते हैं उनके घर में, तो वो सब 10 बजे 11 बजे उनका डिनर होता है. बट अगेन हेल्थ वाइज दिस इज नॉट अ गुड रूटीन एंड वी ऑल नो दैट. ठीक है, सो दिस इज द थिंग. अगेन वर्क प्लेस एंड जॉब रिलेटेड फैक्टर्स, तो अगेन आप किस काम में हो, किस टाइप की जॉब में हो, आपके पास वर्क प्रेशर कितना है, कि आपको कभी भी अचानक कोई भी कुछ काम बोल देगा एंड यू हैव टू डू इट, राइट? आपके वर्क टाइमिंग्स क्या है, डू यू हैव दैट मी टाइम और नॉट, है ना? नेचर ऑफ जॉब क्या है, वो सारे फैक्टर्स भी आपके हेल्थ को डिफाइन करेंगे. सोशल इंस्टेबिलिटी, तो सोशल इंस्टेबिलिटी अगर होता है, अगर यू डोंट हैव योर ओन प्लेस टू लिव, आप माइग्रेंट हो या किसी और कंट्री में जाके रह रहे हो, एंड यू आर नॉट फीलिंग सोशली सिक्योर, एट दैट टाइम अगेन लाइफस्टाइल डिसऑर्डर होने के चांसेस ज्यादा रहते हैं. ठीक है, पर्सनालिटी फैक्टर्स, आपका ट्रेड पर्सनालिटी क्या है, आप एग्रेसिव हो या आप इंट्रोवर्ट हो या एक्सट्रोवर्ट हो. ठीक है, इफ यू आर, होते हैं ना कुछ लोग कहते हैं गुस्सा तो इसकी नाक पे ही रहता है, व्हाई? बिकॉज उनका टेंडेंसी है, उनका ट्रेट है एग्रेसिव होना,
राइट right. अब ऐसे लोगों के साथ, लेकिन अगर जिनको बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है तो अगेन उनको स्ट्रेस भी उतना जल्दी होगा, सरदर्द भी होगा, हाइपरटेंशन भी होगा एंड लॉट ऑफ अदर डिजीजेस में एक्यूमुलेट. तो इवन पर्सनालिटी फैक्टर्स मैटर. देन डिप्रेशन, डिप्रेशन तो वी ऑल नो, अगर समवन इज हैविंग दैट डिप्रेशन काइंड ऑफ थिंग तो उनकी हेल्थ डिटेरियोरेट होगी ही होगी. आपने एक टर्म पढ़ा होगा ना, कोमोबिडिटी. कोमोबिडिटी क्या होता है? जब एक डिजीज के साथ बहुत सारी डिजीज एसोसिएटेड होती हैं, तो आप जब पेशेंट देखेंगे या क्लाइंट देखेंगे, अच्छा इनको डायबिटीज भी है, तो इनको स्ट्रेस भी है, इनको एंजाइटी भी है, तो क्या होगा ना, देर इज अ पैटर्न. इनको हार्ट इश्यू भी है, इनका इनका जो ईसीजी है वो भी नॉर्मल नहीं आता है. तो ये आपको एक पैटर्न दिखेगा कोमॉर्बिडिटी का, कि एक डिजीज अकेले नहीं आती है, उसके साथ दो चार और आती है. दोस्त वोस्त वो साई अपने भाई साथी सब लेके चलती हैं डिजीज, ये भी है ये भी है ये भी है, ठीक है. और इनवाइट भी करती हैं, दरवाजा खुला रखती हैं, और भी आ जाओ और भी आ जाओ. अदर फैक्टर्स, विजिलेंट कोपिंग. सो दिस इज सर्चिंग योर एनवायरमेंट. अपने एनवायरमेंट को देखते रहना कि पोटेंशियल थ्रेट्स क्या है जो कि हार्ट डिजीज या कोई और डिजीज कॉज कर सकते हैं. एंग्जाइटी, दिस वी नो, कुछ भी हमें अगर एंग्जाइटी होती है या हम ओवर थिंकिंग पैटर्न में चले जाते हैं, तो उससे हमारी कोई भी बीमारी है या फिजिकल एलमेंट है वो बहुत वर्स हो जाती है. आपने नोटिस किया होगा ना, अगेन अगर इफ यू आर नॉट फीलिंग वेल एंड यू हैव एड ऑन एंग्जाइटी, आपको कुछ और एंग्जाइटी हो गई है, काम का प्रेशर है, वर्कलोड है, तो आपकी हेल्थ एकदम डिटेरॉइट होती है, बहुत जल्दी होती है. मतलब यू जस्ट नीड टू अलाउ योर बॉडी टू गेट इल, एंड द मोमेंट यू हैव कंट्रोल ओवर हेयर, थोड़ा सा ऊपर नीचे बॉडी कर भी रही है बट यू हैव अ कंट्रोल ओवर हेयर ना, तो वो बॉडी रिकवर कर जाती है उतनी ही फास्ट. तो इट इज ऑल अबाउट हेयर, कि हम कितना अलाउ कर रहे हैं टू गेट इल खुद को और कितना नहीं कर रहे हैं. दिस हैपेंस. सोशल आइसोलेशन, जो लोग बहुत अलग रहते हैं, बहुत अलग हो जाते हैं या सोसाइटी वो डिसरिगार्ड कर देती है उनको. रिलेशनशिप इश्यूज आते हैं. रिलेशनशिप इश्यूज बहुत कॉमन है आज के डेज में, जिसकी वजह से मेजर हेल्थ इश्यूज होते हैं. देन हेयर कम्स वन ऑफ द मेजर टॉपिक फ्रॉम योर सिलेबस, डायबिटीज. ओके, सो डायबिटीज एक मेडिकल कंडीशन है, यू ऑलरेडी नो, जिसमें हमारी बॉडी प्रॉपर इंसुलिन प्रोड्यूस नहीं कर पाती है. अब वो इंसुलिन प्रोड्यूस नहीं कर पाती है, तो उससे क्या होता है, हमारे ब्लड में जो ग्लूकोज है, हम जब खाना खाते हैं वो खाना ब्रेक डाउन होता है, ठीक है, और वो ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाता है ऑक्सीडेशन के बाद. अब वो जो ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है, वो ग्लूकोज को भी कोई ब्रेक डाउन करने के लिए चाहिए, मेटाबोलाइज करने के लिए चाहिए. वो काम इंसुलिन की प्रेजेंस में होता है. इंसुलिन एक हार्मोन है जो कि पेनक्रिया सिक्रीट करती है और हमारे ब्लड ग्लूकोज को वो लोअर करता है. लोअर करने का मतलब कम करना नहीं है, एग्जैक्टली कम तो वो होता है, वो ऑटोमेटिकली होता है. कैसे? बिकॉज इंसुलिन हेल्प्स इन ग्लूकोज मेटाबोलाइजेशन. ग्लूकोज को मेटाबोलाइज इंसुलिन करता है. इंसुलिन की प्रेजेंस में ग्लूकोज फर्दर ब्रेक डाउन होता है. अब जब ग्लूकोज ब्रेक डाउन होगा तो ऑटोमेटिकली ब्लड में लो हो जाएगा ना, पर एनर्जी कैसे मिलेगी? जब ग्लूकोज ब्रेक डाउन होता है तो हमें एनर्जी मिलती है बेसिकली, और वो इंसुलिन की प्रेजेंस में होता है. अब इमेजिन आपकी बॉडी में ड्यू टू सर्टेन रीजन इंसुलिन प्रोड्यूस नहीं हो रहा है, तो क्या होगा, ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म नहीं होगा, और ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म नहीं होगा तो आपके ब्लड में ग्लूकोज का लेवल हाई हो जाएगा. राइट right? समझ आ रही है ये बात? यस सर. ठीक है, तो ब्लड में ग्लूकोज का लेवल हाई हो जाएगा. दैट इज वाई जब आपकी बॉडी में ऑलरेडी ग्लूकोज का लेवल इतना हाई है, जब आपकी बॉडी में ग्लूकोज का लेवल ऑलरेडी इतना हाई है, तब कहा जाता है कि हमें मीठा नहीं खाना है ना. डायबिटीज में कहते हैं कि आपको मीठा नहीं खाना है. क्यों? मीठे खाने से डायबिटीज नहीं हुआ है, ऑलरेडी ब्लड में ग्लूकोज हाई है. अगर आप और ग्लूकोज डाल रहे हो तो आपकी बॉडी में इंसुलिन प्रोड्यूस नहीं हो रहा है उस ग्लूकोज को मेटाबोलाइज करने के लिए. दैट इज वाई वी से वी डोंट
वी शुड नॉट ईट मोर स्वीट्स, है ना. डायबिटिक पर्सन को ज्यादा मीठा नहीं खाना चाहिए. तो मीठा खाने की वजह से डायबिटीज नहीं होता है. योर इंसुलिन इज नॉट प्रोड्यूसिंग, इंसुलिन इज नॉट वर्किंग. दैट इज वाई जिनको बहुत हाई रेट ऑफ डायबिटीज होता है तो उनका उनको इंसुलिन इंजेक्शन दिए जाते हैं, राइट. बॉडी में जो भी ग्लूकोज प्रोड्यूस हो रहा है खाना खाने की वजह से वो मेटाबोलाइज हो पाए. ओके, सो दिस इज अ नॉर्मल फिनोमेना जो एक नॉर्मल बॉडी में होता है कि हम खाना खाते हैं, इंसुलिन प्रोड्यूस होता है और हमारा ब्लड ग्लूकोज नॉर्मलाइज होता है, राइट. लेकिन जब ये इंसुलिन प्रोड्यूस नहीं हो रहा है तो ग्लूकोज मेटाबोलाइज नहीं हो रहा है, ब्लड शुगर लेवल बढ़ रहा है और इसी को हम टाइप 2 डायबिटीज बोलते हैं. ओके, इसके सिम्टम्स में क्या होता है, फ्रीक्वेंट यूरिनेशन, फैटीग, ड्राइनेस ऑफ माउथ, इम्पोर्टेंस, रेगुलर मेंस्ट्रुएशन, लॉस ऑफ सेंसेशन, frequent infection of skin, gum, urinary system, pain, cramps in legs, feet, finger, slow healing, चोट लगती है ना जल्दी से भरती नहीं है डायबिटीज वालों की, intense itching, drowsiness. Okay, ऐसा माना गया है WHO की रिसर्च के अकॉर्डिंग. इंडिया को हब माना गया है डायबिटीज का, इंडिया में मैक्सिमम लोग माने गए हैं डायबिटीज के. As many as 50 million people are suffering from type 2 diabetes in our country. Okay. So the sugar disease is poisoning an enormous health problem to our country today. So diabetes ka bahut zyada issue hai, especially in our country. So at an alarming rate, diabetes hamare yahan enhance ho raha hai. Risk factors kya hai diabetes ke? Again, children of low socio-economic status parents at the can show signs of insulin resistance by age 10, ठीक है. And इसलिए obesity भी आपको बच्चों में दिखती है. आजकल छोटे छोटे बच्चों को diabetes हो जाता है and they are obese also. Diabetes का और overweight होने का भी connection है आपस में. इसलिए जब किसी को diabetes होता है तो कहते हैं सबसे पहले weight lose करो, automatically diabetes थोड़ा control में आएगा. ओवरवेट होते हैं मेजॉरिटी ऑफ टाइप 2 डायबिटीज के लोग. मेन में ज्यादा पाया जाता है, ओवर द एज ऑफ 45 ज्यादा हो रहा है. एंड इट इज ऑल्सो अ डिसऑर्डर ऑफ एजिंग, एज के साथ भी टाइप 2 डायबिटीज आता है लोगों के अंदर. फैमिली हिस्ट्री में अगर ऑलरेडी है तो डायबिटीज इज ऑल्सो जेनेटिक इन नेचर. अगर ऑलरेडी आपकी फैमिली में है दैट मीन्स यू आर ऑल्सो प्री डिस्पोज टू इट, आप भी ससेप्टेबल हो, वल्नरेबल हो. यानी कि अगर आप हेल्दी हैबिट फॉलो नहीं करोगे तो आपको भी डायबिटीज हो सकता है, राइट. सो इट इज नॉट अबाउट आप मीठा नहीं खाओगे इसलिए डायबिटीज नहीं होएगा आपको. कुछ लोग बोलते हैं अरे मैं तो मीठा खाता ही नहीं हूं मुझे कैसे डायबिटीज हो गया. तो इट हैज नो कनेक्शन विद योर हैविंग मीठा, इट इज ऑल अबाउट योर लाइफस्टाइल. ओके, सो अगेन अगर हम एक्सरसाइज नहीं करते हैं बिल्कुल भी तो रिस्क ऑफ डायबिटीज बढ़ेगा. फिजिकल एक्टिविटी नहीं करेंगे तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा. पर्टिकुलर रेसेस में भी कहा जाता है, जैसे एशियन रेसेस में जनरली हायर रिस्क होता है. एंड बीपी, ब्लड प्रेशर भी ज्यादा रहता है इन लोगों का, टाइप 2 डायबिटीज वालों का. जेस्टेशनल डायबिटीज यानी कि जब मदर के वूम में व्हेन बेबी इज देयर, ठीक है, तब बच्चे को डायबिटीज हो जाता है. एट टाइम इट इज कंसिडर्ड नॉर्मल क्योंकि बच्चा आफ्टर बर्थ नॉर्मल हो जाता है. So, but कभी कभी देर आर चांसेस कि बेबी इज लाइक वेरी हैवी, बहुत ज्यादा वेट है उसमें और वहां पे उसको ऑलरेडी जब वो पैदा हुआ है तभी उसको टाइप 2 डायबिटीज है, राइट. वुमेन में पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम होता है एंड विच इज एसोसिएटेड विद इरेगुलर मेंस्ट्रुअल पीरियड, एक्सेसिव हेयर ग्रोथ एंड ओबेसिटी. इससे भी डायबिटीज के रिस्क बढ़ जाते हैं अगर ऑलरेडी ये चीजें हैं. अगर किसी के लो लेवल है हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन, दिस इज योर रिलेटेड टू योर, जब कोलेस्ट्रॉल का टेस्ट कराते हैं तो एचडीएल एलडीएल के फॉर्म में कोलेस्ट्रॉल रिपोर्ट आती है आपकी. तो देयर इज हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन, ठीक है. तो इसके अगर लो लेवल्स होते हैं, ठीक है, जिसको हम गुड कोलेस्ट्रॉल बोलते हैं, तो गुड कोलेस्ट्रॉल हमारा अच्छा होना चाहिए. अगर गुड कोलेस्ट्रॉल बहुत कम है हमारी बॉडी में तो भी टाइप 2 डायबिटीज होने के चांसेस ज्यादा है. लेकिन जिन लोगों में ट्राइग्लिसराइड हाई लेवल में होते हैं उनके भी डायबिटीज के चांसेस बढ़ जाते हैं बिकॉज दिस इज रिलेटेड टू योर कोलेस्ट्रॉल लेवल. बोलते हैं ना मेरा कोलेस्ट्रॉल लेवल बहुत हाई है
तो आप उनकी रिपोर्ट में देखोगे उनका ट्राइग्लिसराइड बहुत हाई होता है, ठीक है? सो दीज आर द रिस्क फैक्टर्स विच वी हैव ऑलरेडी स्टडीड, फैमिली हिस्ट्री, लैक ऑफ एक्सरसाइज, अनहेल्दी ईटिंग एंड ओवरवेट. हेल्थ इम्प्लीकेशंस अगेन वी हैव डिस्कस, सिम्टम्स हमने पढ़े ही हैं. डायबिटीज होगा तो एक्चुअली हमारी हीलिंग भी नहीं हो पाएगी, ठीक है? और अगर एक्सट्रीम लेवल ऑफ डायबिटीज हो जाता है तो किडनी फेलियर होने का डर रहता है, कोरोनरी हार्ट डिजीज होने का डर रहता है. किडनी फेलियर होगा तो फिर आपको डायलिसिस पे रहना पड़ेगा, ठीक है? नर्वस सिस्टम डैमेज हो सकता है, पेन लॉस ऑफ सेंसेशन हो सकता है, आपको कुछ फील ही ना हो. अल्सर्स हो सकते हैं, छाले पड़ सकते हैं, पेट में अल्सर हो सकते हैं, एंड टोज और फीट एम्प्यूटेशन, वहां पे डैमेज हो सकता है, कंप्लीट डैमेज हो सकता है, सेंसेशन ही नहीं हो रहा है आपको हाथ पैर में बिल्कुल. एंड इट इज ऑल्सो एसोसिएटेड विद डिप्रेस्ड मूड एंड एल्जाइमर डिजीज में हो सकता है, डिमेंशिया में हो सकता है, एंड शॉर्टेन लाइफ एक्सपेक्टेंसी, कहते हैं डायबिटीज जिनको हो जाता है लाइफ भी कहा जाता है कि कम होने के चांसेस रहते हैं. सेक्सुअल फंक्शनिंग में इश्यूज आ सकते हैं, कॉग्निटिव डिसफंक्शन, मेमोरी डिसफंक्शन, एंड स्ट्रेस तो वी ऑलरेडी नो, अबनॉर्मल ग्लाइसेमिक रिस्पॉन्स टू स्ट्रेस. तो बॉडी जब स्ट्रेस को रिस्पॉन्स करती है तो वो नॉर्मली रिस्पॉन्स नहीं करती है डायबिटिक कंडीशन में. अगेन तो इससे हमारी बॉडी के बाकी सारे फैक्टर्स भी, बाकी सारे फिजियोलॉजिकल फैक्टर्स भी इफेक्ट होते हैं. इसलिए हमारा सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम जो है वो शायद परफेक्टली काम ना करे, और वो काम नहीं करेगा तो यू ऑलरेडी नो आपकी बॉडी एक्चुअल सिचुएशन में अच्छे से रिएक्ट नहीं करेगी, इन एक्चुअल सम रिस्की सिचुएशन, ठीक है? तो आई गेस मेजर मेजर पॉइंट्स यहाँ पे कवर हो गए हैं, डायबिटीज से एसोसिएटेड स्ट्रोक, हार्ट, ब्रेन स्ट्रोक, हार्ट स्ट्रोक, हार्ट अटैक, आर्टरी डिजीज, डायबिटिक रेटिनोपैथी विच इज रिलेटेड टू अवर आईज, आंखों पे भी फर्क पड़ता है, कैटारैक्ट, ग्लूकोमा, ये सब आईज से रिलेटेड है. डायबिटिक फुट, देखिए फुट एम्प्यूटेशन की जरूरत पड़ रही है, डायबिटिक नेफ्रोपैथी, अगेन किडनी फेलियर, एंड पेरिफेरल न्यूरोपैथी रिलेटेड टू आर नर्वस सिस्टम. तो दीज ऑल आर एसोसिएटेड विद डायबिटीज. इसको मैनेज कैसे हम कर सकते हैं? अगेन प्रॉपर एक्सरसाइज एंड प्रॉपर डाइट सबसे मेन चीज है. आपकी डाइट, आप मतलब एक्सपेरिमेंट कर लो, फैमिली में किसी को भी अगर डायबिटीज है, जस्ट चेंज द डाइट, जस्ट चेंज द पैटर्न ऑफ ईटिंग. सिर्फ एक हेल्दी डाइट पे शिफ्ट करना है, ठीक है? कार्ब्स बंद करने हैं, थोड़ा लेस पोटैटोज और राइस जो होते हैं, वाइट राइस, तो कुछ कार्ब्स रिड्यूस करना है, थोड़ा हेल्दी डाइट पे शिफ्ट होना है, थोड़ा थोड़ा हेल्दी करके खाना है, कुछ जूसेस लेने हैं. डेफिनेटली गारंटेड एक दिन में रिपोर्ट में फर्क आता है, मतलब एक दिन, आई मीन टू से कि अगर आप 1 मंथ भी इस हेल्दी डाइट को फॉलो करते हो सो ऑटोमेटिकली चेंजेस दिखेगा. डाइट इज द प्राइमरी थिंग टू अनडू एनी डिसऑर्डर. डाइट के बाद आपका साथ के साथ आता है फिजिकल एक्टिविटी, एनी काइंड ऑफ फिजिकल एक्टिविटी यू कैन स्टार्ट विद जो कि आपको सही लगता है, वेदर इट इज वॉकिंग, डांसिंग, योगा, ठीक है? इवन जिमिंग, बट जिमिंग में बस थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है, आजकल जिमिंग की वजह से हार्ट अटैक आ जाता है लोगों को, बिकॉज दे टेंड टू फोर्स देमसेल्व्स अ लॉट, ठीक है? जिमिंग इज एक्सरसाइज तो हो रहा है, बट शायद वो काम और मेंटेन जो काम चाहिए आपको अपने अंदर, वो शायद नहीं मिल पाता है. तो वहां पे एक प्रेशर बिल्डिंग होती है कि नहीं, पुश करना है खुद को. दैट शुड नॉट बी डन बेसिकली. ओके, सो दीज आर द फैक्टर्स विच कैन एक्चुअली हेल्प. रेगुलर मॉनिटरिंग ऑफ योर डायबिटीज, कितना है ब्लड शुगर, दैट विल ऑल्सो हेल्प. वेट रिड्यूस, आई हैव ऑलरेडी टोल्ड, वेट रिड्यूस करते हैं तो इट विल हेल्प अगेन. और अपना स्ट्रेस भी हम मैनेज रखें, कंट्रोल में रखें, सेल्फ कंट्रोल रखें चीजों के ऊपर, दैट विल ऑल्सो हेल्प, ठीक है? इवन सीबीटी प्रोग्राम्स कैन बी टेकन जिन पे हम इन चीजों को इम्प्रूव कर सकते हैं, या गाइडेंस मिले लोगों को हाउ टू डू, हाउ टू डील विद टाइप टू डायबिटीज, दैट विल ऑल्सो हेल्प. सो दिस इज इट आई गेस. देन अनदर डिजीज हेयर इज कोरोनरी हार्ट डिजीज,
ठीक है, डायबिटीज के बाद अदर लाइफ डिसऑर्डर इज योर कोरोनरी हार्ट डिजीज, ये भी बहुत कॉमन हो गया आजकल लोगों में. इसमें व्हाट हैपेंस, इसको हम जो बोलते हैं, इट इज रेफर टू इलनेस कॉज बाय एथेरोस्क्लेरोसिस. नाउ व्हाट इज एथेरोस्क्लेरोसिस, इट इज आपका जो कोरोनरी यानी कि जो हार्ट की जो आर्टरीज होती हैं, वीन एक है ना, एक वेन्स होती है, एक आर्टरीज होती है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है जो पतली होती है, जब वो आर्टरीज ब्लॉक हो जाती है, ठीक है, तो वो आर्टरीज जब ब्लॉक हो जाती है, एक्स्ट्रा वहां पे कुछ फैट डिस्पोजिशन हो जाएगा, तो उसको हम एथेरोस्क्लेरोसिस बोलते हैं, और उसकी वजह से हार्ट डिजीज हो सकता है या हार्ट ब्लॉकेज मतलब हो सकता है, नर्व ब्लॉकेज हो जाएगी, आर्टरी ब्लॉक हो जाएगी, तो हार्ट अटैक आने के चांस रहेंगे, ब्लड प्रेशर बहुत हाई हो जाता है हमारा उस पे, उसकी वजह से, ठीक है. तो अगेन इट इज अबाउट आवर अनहेल्दी ईटिंग पैटर्न, जहाँ पे चांसेस हैं कि वो ब्लॉकेजेस क्रिएट हो, या ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है, या हमें प्रॉपर, हम ब्रीदिंग प्रॉपर नहीं करते हैं आज के टाइम में, तो प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं जा पाता है वहां, उसकी वजह से भी हो सकता है, क्योंकि फ्लो ऑफ ऑक्सीजन आपके हार्ट को अच्छे से नहीं जब मिलेगा, इट कैन ऑल्सो हैपन. जब बहुत ज्यादा पेन हो आपको, बार बार ऑक्सीजन प्रॉपर नहीं मिल रहा है, तो इट इज कॉल्ड एंजिना पेक्टोरिसिस. जैसे हमें लगता है ना, वो कहते हैं ना हार्ट अटैक आ रहा है, तो कहते हैं कि वो हार्ट आपके लेफ्ट हैंड में भी जाएगा, राइट, आपके चेस्ट और आर्म्स, ये पूरा इफेक्ट होता है जब आपको हार्ट में यहाँ पेन होता है, राइट. तो इसकी वजह से इट मे अल्टीमेटली टर्न इनटू अ हार्ट अटैक. सो हार्ट अटैक आज के टाइम में बहुत ज्यादा देखेंगे, मतलब कितने लोगों की जान सिर्फ हार्ट अटैक से जाती है. यू मस्ट हैव हर्ड अबाउट इट, कि अच्छा द पर्सन हैज गॉन, व्हाई, रीजन क्या था, हार्ट अटैक, दैट वाज द रीजन, राइट. सो दिस इज द थिंग, देयर इज सिक्स फोल्ड राइज ऑफ कोरोनरी हार्ट डिजीज प्रेलेवेंस इन इंडिया ड्यूरिंग लास्ट 40 years. इतना ज्यादा हार्ट डिजीज बढ़ चुका है हमारी कंट्री में. रिस्क फैक्टर क्या क्या है, एज, जैसे जैसे एज बढ़ती है हमारी आर्टरीज डैमेज होने लगती है, सेक्स, जनरली मेन आर एट ग्रेटर रिस्क, फैमिली में इसका हिस्ट्री है तो चांसेस है कि आगे जनरेशन में भी हो सकता है, स्मोकिंग, अनहेल्दी हीटिंग हैबिट्स हो गई, स्मोकिंग, एल्कोहल, हाई बीपी, डायबिटीज, इसकी वजह से भी हार्ट डिजीज बढ़ सकती है, कोलेस्ट्रॉल लेवल, ट्राइग्लिसराइड अगर बहुत ज्यादा बढ़ गया है, हाई कोलेस्ट्रॉल की वजह से एथेरोस्क्लेरोसिस होता है, जिसकी वजह से डैमेज हो सकता है, ओवरवेट और ओबेसिटी की वजह से भी हो सकता है, फिजिकल इनएक्टिविटी की वजह से भी हो सकता है, हाई स्ट्रेस लेवल, अनहेल्दी डाइट पैटर्न, स्लीप एपनिया, ऑक्सीजन नहीं मिलता है ना, सोते सोते अचानक उठ जाते हैं, सांस नहीं आ रही है जैसे, तो हार्ट पे इफेक्ट पड़ता है, हाई सेंसिटिविटी सी रिएक्टिव प्रोटीन. तो ये एक नॉर्मल प्रोटीन है जो कि बॉडी में जब इन्फ्लेमेशन होता है, ठीक है, कोई स्वेलिंग हो रही है बॉडी में, रिएक्शन चल रहा है, तो ये प्रोटीन ज्यादा पाया जाता है हमारी बॉडी में, ठीक है, और जब ये प्रोटीन लेवल ज्यादा हो जाएगा हमारी बॉडी में, तो ये भी हार्ट डिजीज को रिजल्ट करता है, ओके. ट्राइग्लिसराइड, अगेन वही कोलेस्ट्रॉल लेवल हाई है, प्री एक्लैम्सिया, दिस कंडीशन दैट कैन डेवलप इन वुमेन ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, तो प्रेगनेंसी प्री है ना, तो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी इट कॉज हाई बीपी एंड हाई अमाउंट ऑफ प्रोटीन इन यूरिन, इट कैन लीड टू हायर रिस्क ऑफ हार्ट डिजीज लेटर इन लाइफ, ठीक है. एल्कोहल यूज, ऑटो इम्यून डिजीजेस, कुछ आपने इन डिजीज का नाम सुना है, लाइक रूमेटाइड आर्थराइटिस, ल्यूपस, इसमें क्या होता है, दे आर ऑटो इम्यून डिजीज, अपने आप ही, मतलब हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम हमें ही अटैक करने लगता है. इम्यून सिस्टम का काम क्या होता है, फॉरेन मटेरियल को अटैक करना बॉडी में. तो जब ये जो डिजीज होती है ना, इसमें क्या होता है, हमारी बॉडी का जो एंटीबॉडी सिस्टम है, जो इम्यून सिस्टम है, वो हमारे ही सेल समझ के अटैक करता है, और उसकी वजह से वो हमें ही अटैक कर रहा है, हमें ही बीमार कर रहा है, राइट. तो ये काफी परेशान दायक बीमारियां रहती हैं, तो इसकी वजह से भी अगेन एथेरोस्क्लेरोसिस के चांसेस बढ़ जाते हैं, ओके. सो अगेन दीज आर द रिस्क फैक्टर्स, हेरिडिटी, डायबिटीज, हाई फैट डाइट, लैक ऑफ एक्सरसाइज, ओबेसिटी, कोलेस्ट्रॉल लेवल का बढ़ना, स्मोकिंग, हाई बीपी, इमोशनल स्ट्रेस, ओके.
देन हेल्थ कॉम्प्लिकेशंस क्या क्या हो रहे हैं इसकी वजह से, चेस्ट पेन, हार्ट अटैक, हार्ट फेलियर, अबनॉर्मल हार्ट रिदम, लोअर प्रोडक्टिविटी, फाइनली इंटरप्शन इन फैमिली लाइफ, डिप्रेशन, एंजाइटी, फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स भी पड़ सकता है, क्योंकि ऑब्वियसली जब हम हॉस्पिटल का बिल पे करेंगे तो फाइनेंशियल स्ट्रेन पड़ सकता है। इसको मैनेज करने के लिए अगेन जब हम इतनी परेशानियां पड़ ही चुके हैं तो मैनेज कैसे होगा, यू टेल मी, इसको हम मैनेज कैसे कर सकते हैं, आपको क्या लगता है? अभी तक जितना पढ़ लिया है आई गेस मैनेजमेंट सबका सिमिलर है, तो व्हाट इज द कोर पॉइंट्स जिसके थ्रू हम मैनेज कर सकते हैं इसको? यस सबिता, एक्सरसाइज, डाइट, दीज आर द बेसिक, वेरी बेसिक पॉइंट्स, ट्रू, ये फॉलो होना चाहिए। एनी अदर पॉइंट, और क्या हो सकता है? डाइट हो गया, एक्सरसाइज हो गया, व्हाट एल्स? और बताइए, फैमिली सपोर्ट, फिजिकल सपोर्ट, थेरेपिस्ट, सीबीटी, बिहेवियर प्रोग्राम्स, अवेयरनेस रहेगा ना, इन सबका रोल भी। राइट और रॉन्ग, येस और नो? आंचल, सृष्टि, यस मैम। ओके, कार्डियक रिहैब इज द एक्टिव एंड प्रोग्रेसिव प्रोग्रेस बाय विच पीपल विद हार्ट डिजीज अटेन देयर ऑप्टिमल फिजिकल, मेडिकल, साइकोलॉजिकल, सोशल, इमोशनल, वोकेशनल एंड इकोनॉमिक स्टेटस। तो दिस इज कार्डियक रिहैब टू रीच टू योर कार्डियक हेल्थ। वहां पे ये सारे रोल प्ले करेंगे, है ना, आपका फैमिली, उनका एजुकेशन, आपका अवेयरनेस, आपका फिजिकल लेवल कैसे काम कर रहा है, इमोशनल लेवल कैसे काम कर रहा है, आप किस एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो, आपका जॉब कैसा है, आपको स्ट्रेस कितना है, आपका इकोनॉमिक स्टेटस कितना है, आपका रिलेशनशिप कैसे है, ये सारे फैक्टर्स रोल प्ले करते हैं समहाउ। तो दिस इज द ओवरव्यू, ठीक है? एग्जाम्स के लिए यू यू कैन जस्ट गो थ्रू दीज चार्ट्स ऑल्सो। अभी तक जो हमने आज पढ़ा है उसमें सब जगह, तो यू यू कैन गो थ्रू दीज चार्ट्स ऑल्सो जस्ट टू हैव एन ओवरव्यू। आई गेस मतलब योर टॉपिक्स विल बी कवर्ड एग्जाम परस्पेक्टिव से। स्मोकिंग, कार्डियक रिहैब में स्मोकिंग सेसेशन, देयर शुड बी नो स्मोकिंग, एक्सरसाइज शुड बी फॉलोड, डाइट शुड बी फॉलोड, एजुकेशन शुड बी डन, बिहेवियर ट्रेनिंग शुड बी डन, एंड फार्माकोलॉजिकल थेरेपी यानी कि दवाइयां जो रिलेटेड मेडिसिन हैं, लाइक आपको इंसुलिन देना है इफ इट इज एसोसिएटेड विद योर डायबिटीज ऑल्सो, या कार्डियक से रिलेटेड वॉट अदर थिंग्स शुड बी कंट्रोल थ्रू मेडिसिन, तो वो वाला पार्ट इसके अंदर आ जाएगा, ठीक है? आई गेस दीज आर सिमिलर थिंग्स, स्ट्रेस मैनेजमेंट, सीबीटी। बेनिफिट्स क्या होंगे? ऑब्वियसली जब कार्डियक हेल्थ रिस्टोर हो जाएगी आपकी, तो आपके अदर हेल्थ इश्यूज भी रिजॉल्व होने के चांसेस है, ठीक है? यू विल हैव अ बेटर क्वालिटी ऑफ लाइफ, ओवरऑल हेल्थ अच्छी हो जाएगी, स्ट्रेंथ, वाइटलिटी बढ़ जाएगी, काम आपकी एफिशिएंसी काम में बढ़ेगी, आपका वेलबींग एनहेंस होगा इन ऑल एस्पेक्ट, होलिस्टिक वेलबींग, आपको आप अपनी स्ट्रेस के साथ, एंजाइटी के साथ बेटर डील कर पाएंगे, ठीक है? फाइनली वी हैव हाइपर टेंशन हेयर। तो अभी आपने डायबिटीज करा, हार्ट डिजीज किया, देन हाइपोटेंशन, जिसको हम कार्डियोवेस्कुलर डिजीज भी बोलते हैं।
तो हाइपरटेंशन इज व्हाट? टू मच ब्लड प्रेशर, बीपी हाई होना इज योर हाइपरटेंशन। बहुत ही नॉर्मली आपको ये घरों में दिखता है कि बीपी की दवाइयां खा रहे हैं। वाई? हाई बीपी है। क्यों है हाई बीपी? रिस्क फैक्टर्स क्या क्या है? हाई बीपी में क्या क्या इश्यूज हो सकते हैं? अगेन किडनी पे इफेक्ट हो सकता है, टेम्परामेंट इश्यूज हो सकता है, वेट गेन हो सकता है, ठीक है, एंड एज के साथ साथ जेंडर, एज के साथ साथ बीपी के चांसेस बढ़ते हैं। मेल्स में 45 की एज तक ज्यादा पाया जाता है, एंड देन सिमिलर 55 टू 64 में जेंडर डिफरेंस ज्यादा मिला नहीं है। जेनेटिक फैक्टर्स का भी रोल रहता है, एंड अगेन पर्सनालिटी में जिन लोगों का रिएक्टिविटी ज्यादा है, ज्यादा सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम जिनका एक्टिवेट रहता है ना, जिनकी रिएक्टिविटी बहुत ज्यादा है, हर चीज पर रिएक्ट करते हैं, बहुत ज्यादा स्ट्रेस हो जाते हैं एकदम, उनका बीपी भी हाई होता है, ठीक है। तो अगेन स्ट्रेस का बहुत कनेक्शन है यहाँ पे, हाउ टू डील विद दैट स्ट्रेस इज ऑल्सो। जिन लोगों को फर्क ही नहीं पड़ता है ना, मस्त रहते हैं, उनका बीपी भी नॉर्मल रहता है, राइट। लेकिन जो लोग बहुत जल्दी स्ट्रेस लेते हैं उनका बीपी हाई हो जाएगा। इमोशनल फैक्टर्स अगेन एज आई से, अगर इमोशनली आप स्टेबल हो तो बीपी नॉर्मल रहेगा, राइट। गुस्सा, एंगर है, हॉस्टिलिटी है, डिस्ट्रेस है, ऑल दीज विल सपोर्ट हाइपरटेंशन। रूमिनेशन, बार बार ओवर थिंकिंग करना, पास्ट के बारे में सोचना, पुराने इश्यूज को लेके टेंशन लेना, ठीक है, तो वो चीजें आपके हाइपरटेंशन को कंट्रीब्यूट करेंगी। रिप्रेसिव कोपिंग, कोप कर रहे हैं लेकिन कैसे, सारा दबा के अपने अंदर, सारा स्ट्रेस जब हम अपने अंदर दबा दबा के करते हैं ना कोपिंग, शो ही नहीं करना है, सब दबा दो अपने अंदर, तो भी ये बढ़ता है बीपी। कुछ लोग कहते हैं पता नहीं हम तो मस्त रहते हैं, बीपी क्यों बढ़ रहा है, वो लोग रिप्रेस करते हैं अपने चीजों को, असर तो पड़ता है बट दे रिप्रेस इट अ लॉट। लो सोशो इकोनॉमिक स्टेटस अगेन एंड अनहेल्दी ईटिंग हैबिट, नमक कहते हैं ना, बीपी होता है तो ज्यादा नहीं खाना चाहिए सोडियम वाला, राइट। तो वी शुड लाइक, इसलिए कहा जाता है कि हमें सेंधा नमक पे स्विच होना चाहिए, बिकॉज हाई सोडियम सॉल्ट विल अगेन एनहांस इट। हमारी इवन डाइट में हम जितना पैकेट फूड लेते हैं उसमें बहुत ज्यादा सोडियम रहता है, तो इसलिए कहा जाता है पैकेट फूड भी कम कंज्यूम करना चाहिए, या एटलीस्ट इंग्रेडिएंट्स हम चेक करें कुछ खरीदने से पहले, राइट। द मैगी नूडल्स वी हैव, इट हैज, इट इज नॉट एट ऑल गुड फॉर आवर हेल्थ, राइट। ऐसे ही कोई भी पैकेट आप बाहर से लेते हो, जस्ट चेक द इंग्रेडिएंट्स की क्या क्या है और कितनी मात्रा में है। कुछ हद तक सोडियम हमें चाहिए बट एक्सेसिव सोडियम हमें नहीं चाहिए, राइट। सो अगेन अदर बेसिक फैक्टर्स तो यू नो, ओबेसिटी होगा तो सारी डिजीज होंगी हमें। तो अगेन अभी हमने इसको पढ़ा, यू एंड दिस इज जस्ट एन ओवरव्यू कि व्हाट आर द रिस्क फैक्टर्स। अगेन जेनेटिक, ओवरवेट, एक्सरसाइज, टू मच सॉल्ट, एल्कोहल, टू लिटिल कैल्शियम, कैल्शियम ज्यादा नहीं ले रहे हम, स्मोकिंग, एज, डायबिटीज, कोलेस्ट्रॉल, ये सब रिस्क फैक्टर्स है। हेल्थ इम्प्लीकेशन क्या होगा? हार्ट अटैक, स्ट्रोक, न्यू राइसम, दैट मीन्स इंक्रीज बीपी की वजह से हमारी ब्लड वेसल्स वीक होने लगती हैं, बल्ज होने लगती हैं, इसको हम न्यू राइसम बोलते हैं। उसमें रप्चर होने के चांसेस भी रहते हैं। आपने सुना है ना किसी का बीपी इतना तेज था कि उसकी नस फट गई, बहुत कॉमन वर्ड्स होंगे, यूज होते हैं सोसाइटी में कि अच्छा उसको टेंशन से दिमाग की नस फट गई, वट दैट इज दिस ना, बीपी की वजह से ब्लड वेसल्स वीक होने लगती हैं, ठीक है। किडनी की वेसल्स हमारी ब्लॉक होने लगेंगी, नैरो होने लगेंगी, वीक होने लगेंगी, हार्ट फेलियर के चांस बढ़ेंगे, आईज की ब्लड वेसल्स नैरो होने लगेंगी, मेमोरी और अंडरस्टैंडिंग में भी प्रॉब्लम आने लगती है, मेटाबॉलिक सिंड्रोम हो सकता है, मेटाबॉलिज्म अच्छे से काम ना करे, हाई कोलेस्ट्रॉल हो जाए, अगेन डिमेंशिया हो सकता है, मेमोरी पे इफेक्ट पड़ सकता है, ब्रेन पे इफेक्ट पड़ सकता है। मैनेज करने के लिए सेम चीजें आ जाती हैं, वेट पे काम करोगे, दवाइयां लेनी पड़ती हैं बीपी के लिए, फिर सॉल्ट कहा था सॉल्ट चेंज करेंगे, डाइट चेंज होएगी, कैफीन नहीं लेना है, चाय कॉफी नहीं लेनी चाहिए, राइट। एंड चाय इज बीइंग लाइक वन ऑफ द स्टेपल ड्रिंक इन आवर कंट्री, ठीक है, बट कैफीन कैल्शियम को भी एसिमुलेट नहीं होने देता है। आप अगर कैल्शियम ले रहे हो, ठीक है, और आप कैफीन भी ले रहे हो, आप चाय कॉफी भी पी रहे हो और कैल्शियम भी खा रहे हो, तो कैल्शियम आपकी बॉडी में अब्सॉर्ब ही नहीं होगा। कैफीन इनहिबिट करता है कि जो कैल्शियम है वो आपकी बॉडी में अब्सॉर्ब हो पाए, ठीक है। तो दूध भी पी रहे हो और कैफीन भी ले रहे हो, नो कॉम्बिनेशन, इट इज नॉट गोइंग टू हेल्प यू, ठीक है।
तो अगेन सीबीटी मेथड्स कैन बी ट्राइड, बायोफीडबैक ट्राई कर सकते हैं. अगेन बायोफीडबैक, यू नो हम पढ़ चुके हैं इसको ऑलरेडी, है ना. बायोफीडबैक, प्रोग्रेसिव मसल रिलैक्सेशन, हिप्नोसिस, मेडिटेशन, वी ऑलरेडी हैव डिस्कस दिस पार्ट. हमने हेल्थ स्ट्रेस जब पढ़ा था तो वी हैव डिस्कस्ड ऑल दीज टेक्निक्स, डीप ब्रीदिंग, इमेजिनरी टेक्निक्स, ये सब हम पढ़ चुके हैं. एंड ऑल दीज टेक्निक्स विल हेल्प यू टू रेगुलेट दिस हाइपरटेंशन थिंग. बिहेवियरल टेक्निक्स, बिहेवियर में कैसे चेंजेस लाने हैं अपने, हेल्दी डाइट कैसे फॉलो करना है, एटीट्यूड में कैसे चेंज लाना है, छोटे छोटे चेंजेस, छोटे छोटे गोल्स कैसे अचीव करने हैं. तो दिस आई हैव ऑलरेडी टोल्ड, हम जो खा रहे हैं उसके हमें इंग्रेडिएंट चेक करने चाहिए, कितना सोडियम हम कंज्यूम कर रहे हैं. सो दिस इज इट फॉर टूडेज. तो हेल्थ से रिलेटेड वी आर लेफ्ट विद ओनली वन मोर टॉपिक विच वी विल कवर टूमोरो. टूमोरो मोस्ट प्रोबेबली मे बी यू विल हैव यूनिट 9 का साइकोथेरेपी वाला क्लास कल इवनिंग में. और बाय चांस अगर वो कल वाला इवनिंग क्लास नहीं होता है तो कल इवनिंग में आई विल टेक दिस क्लास, ठीक है. अगर नहीं हो पाता है तो शायद मैं स्विच कर लूँ. आई विल लेट यू, आई विल इन्फॉर्म यू इन एडवांस, ठीक है. अगर मॉर्निंग क्लास मैं ले रही हूँ, नहीं ले रही हूँ, आई विल इन्फॉर्म यू इन एडवांस कल के लिए. आरएम का क्लास हो जाएगा रिसर्च मेथोडोलॉजी का, एंड आई गेस दैट इज गोइंग टू बी लास्ट टॉपिक एंड लास्ट क्लास फॉर आरएम, ठीक है. तो यू जस्ट अवेल दैट अपॉर्चुनिटी. राधिका मैम से कुछ भी डाउट क्लियर करने हैं, कुछ पूछना है, ऑल दो फर्दर कोई डाउट हो तो आप भेज सकते हो, बट स्टिल मे बी आज लास्ट क्लास हो आरएम की तो ट्राई टू अटेंड, ठीक है. सी यू गाइस. थैंक यू मैम. ओके, टेक केयर.